अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, हाउ टू चैनल में खुश आमदीद। आज की हमारी वीडियो है केपलरी का जो प्रेशर होता है वो किस तरीके से चेक किया जाता है और नॉर्मल प्रेशर क्या होता है, जैसे कि अभी आप देख रहे हैं। अच्छा, इसको चेक करने का तरीका ये है कि आपने पहले तो वाल लगा लेना है कंप्रेसर में, उसके बाद ये लाइन जा रही है, और दूसरा वाल लगा लेना है केपलरी में। ठीक है, प्रेशर केपलरी को देना है और रिटर्न लेना है यहाँ से, जो कि एक्चुअल इसका डिस्चार्ज होता है। तो इसका जो नॉर्मल प्रेशर है वो इस वक्त चल रहा है 200, और ये 250 से नीचे ही होना चाहिए, 250 से ऊपर नहीं होना चाहिए। अगर इसमें ऑयल है तो ये 250 से ऊपर भी जा सकता है, या फिर कोई चोक वगैरह है या कोई मसला हो सकता है इसमें। बट अगर ये 250 से नीचे ही है, 200, 210, 220 तक, तो इसका मकसद ये है कि ये बिल्कुल ओके है। थैंक यू।